हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एक नया वीडियो लेके आया हूँ। कैसे आप अपने फ़ोन में अपने नाम का ही रिंगटोन बना सकते हैं, आज देखेंगे। चलिए पहले गूगल में चलते हैं, फिर हम सर्च करेंगे FDMR और उसके बाद अपने नाम, जैसे मैं अपना नाम देता हूँ राजीव। फिर सर्च करेंगे। अब जाके ये पहले वाला ऑप्शन, ये ऑप्शन पहले वाला ही, उसी को प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद अभी प्रेस करेंगे। अब हम सबसे नीचे देखिए, ये एक डाउनलोड वाला ऑप्शन है, इसे प्रेस करेंगे। ऐसे करके आप वीडियो बनाएंगे। ये डाउनलोड वाला ऑप्शन है, इसे प्रेस करेंगे। थोड़ी देर बाद हम वेट करेंगे।